तो भैया एक ट्रॉली जो है भर दी है ट्रैक्टर ने, और समय नोट नहीं कर पाए अपन कितना हुआ था, 3:42 हो रहे हैं अभी। और दूसरी ट्रॉली लग रही है अभी, और महिंद्रा जो है भरा के रखा गया। आप देखते हैं, टाइमिंग नोट करेंगे कितनी देर में कर रहा है। तो एक्सीलेटर का भी थोड़ा पहले मध्य पे चला था, फिर अपन ने बाद में बढ़ाया, तो वो चीज़ भी अपने को नोटिस करनी है।